Welcome to our channel Word of English, Foolish Monkey and Mangoes. Once upon a time, there was a silly monkey named मिंकू. एक समय की बात है, एक मूर्ख बंदर था जिसका नाम मिंकू था. मिंकू lived in a beautiful forest full of tall trees, colorful flowers and a variety of fruits. मिंकू एक खूबसूरत जंगल में रहता था जिसमें ऊंचे ऊंचे पेड़, रंग बिरंगे फूल और तरह तरह के फल थे. अमंग ऑल द फ्रूट्स, मिंकूज फेवरेट वॉज द मैंगो. इन सभी फलों में मिंकू का पसंदीदा फल आम था. वन सनी डे, मिंकू वॉज होपिंग अराउंड द फॉरेस्ट लुकिंग फॉर फूड. एक धूप वाले दिन मिंकू जंगल में खाना खोजने के लिए इधर उधर कूद रहा था. Suddenly he stopped. A mango tree laden with ripe juicy mangoes. अचानक उसने देखा कि एक आम का पेड़ पके हुए रसदार आमों से लदा हुआ था. His eyes sparkled with joy and his mouth watered at the sight. उसकी आंखें खुशी से चमक उठी और आमों को देखकर उसके मुंह में पानी आ गया. Oh, how delicious these mangoes look! मिंकू exclaimed. अरे यह आम कितने स्वादिष्ट लग रहे हैं, मिंकू ने कहा. Without wasting any time, he climbed the tree swiftly and began to pluck and eat the mangoes. बिना समय गवाए वह तेजी से पेड़ पर चढ़ गया और आम तोड़ने और खाने लगा. He relished the sweet, tangy taste of each mango, feeling content and happy. वह प्रत्येक आम के मीठे खट्टे स्वाद का आनंद ले रहा था और खुश होकर संतुष्ट महसूस कर रहा था. As मिंकू was munching on his fifth mango, he noticed another tree at a distance. जब मिंकू पांचवा आम खा रहा था, उसने दूरी पर एक और पेड़ देखा. This tree seemed to have even bigger and more luscious mangoes. यह पेड़ और भी बड़े और अधिक रसीले आमों से भरा हुआ लग रहा था. Curiosity and greed filled मिंकू's mind. मिंकू के मन में जिज्ञासा और लालच भर गया. He thought, if these mangoes are so good, those must be even better. उसने सोचा अगर ये आम इतने अच्छे हैं तो वे और भी अच्छे होंगे. Without a second thought, मिंकू leaped from the tree he was on and scampered towards the other tree. बिना दूसरा विचार किए मिंकू उस पेड़ से कूद गया जिस पर वह था और दूसरे पेड़ की ओर भागा. He climbed up quickly, eager to taste the bigger mangoes. वह जल्दी से ऊपर चढ़ गया, बड़े आमों का स्वाद चखने के लिए उत्सुक था. But to his disappointment, when he bit into one, it was sour and unripe. लेकिन उसकी निराशा के लिए जब उसने एक आम को काटा तो वह खट्टा और कच्चा था. Frustrated and upset, मिंकू threw the unripe mango away and looked back at the first tree. निराश और नाराज होकर मिंकू ने कच्चा आम फेंक दिया और पहले पेड़ की ओर देखा. He decided to return to enjoy the ripe mangoes he had left behind. उसने वापस जाने का फैसला किया ताकि वह पके हुए आमों का आनंद ले सके जिन्हें उसने पीछे छोड़ दिया था. However, to his dismay, when he got back, he saw that all the mangoes on the first tree were gone. हालांकि उसकी निराशा के लिए जब वह वापस आया तो उसने देखा कि पहले पेड़ पर सभी आम गायब हो चुके थे. Other animals in the forest had eaten them while he was away. जब वह दूर था जंगल के अन्य जानवरों ने उन्हें खा लिया था. मिंकू sat down under the tree, feeling sad and foolish. मिंकू पेड़ के नीचे बैठ गया, दुखी और मूर्ख महसूस कर रहा था. I should appreciate what I have instead of always wanting more. मिंकू thought to himself. मुझे हमेशा अधिक चाहने के बजाय जो मेरे पास है उसकी सराहना करनी चाहिए, मिंकू ने सोचा.
From that day on, Minku enjoyed the fruits he had without comparing them to others. उस दिन से मिंकू ने जो फल उसके पास थे उनका आनंद लिया बिना उनकी तुलना दूसरों से किए। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।